हेलो गाइस, हम स्वागत करते हैं आपका चैनल मेडिकल वाला। आप देख रहे हैं मेरे हाथ में जो कोलिस्टार सिरप लग रही है। इसका यूज है डाइकफ। इसकी कंपनी है मैनकाइंड। मैनकाइंड हर जगह उपलब्ध मिलती है, पूरे ऑल इंडिया में उपलब्ध है। मैनकाइंड हर मेडिकल पे मिल जाएगी आपको। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई थी 2022 में और एक्सपायर होगा जी 2024 में। इसकी MRP है 139 रुपये। 130 का 125 का मिल जाता है मार्केट में। और इसके बेनिफिट बताता हूँ मैं आपके लिए। ये डाई कप सिरप है, ओनली डाई कप में काम आता है। और सूखी खांसी, किसी की नाक बह रही हो या फिर किसी की नाक बंद जम रही हो, उसमें काम करता है ये आपका डाई कप कोलिस्टार सिरप। एंड ये नुकसान नहीं पहुंचाता हमारी ना कोई किडनी को ना लीवर को। बट प्रेगनेंसी में ना लें, लो तो डॉक्टर की सलाह से लें। प्रेगनेंसी में ना लें, डॉक्टर की सलाह से लें। और इसमें एक ढक्कन लेना है 5 ml। इसमें कोडिन की मात्रा है आपकी 10 mg। कोडिन फॉस्फोरेट बना इसका सॉल्ट है। ये एक तरह से ये NRS के रूप में माना जाता है। कोडिन नशा बहुत करता है। 10 mg इसमें वो है कोडिन। इसको रात में क्यों लेना है? रात में इसलिए लेना है कि आप सोते रहते हैं, रात को आपको उठना नहीं पड़ता, कम बात कम करनी पड़ती है। इससे रात को 5 ml लें और हल्के गुनगुने पानी पिएं। इसके पीछे से आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। आपको एक सिरप में फ़ायदा मिल जाएगा, कोलिस्टार सिरप से आपको एक दिन में फ़ायदा मिल जाएगा। थैंक यू। लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।